जापान में ज़लज़ला आया है और 7.1 समथिंग, जी 7.1, बहुत ये हैवी, ये शिद्दत का ज़लज़ला है। 18 से 20 लोग बताया जा रहा है कि वो जान से चले गए हैं, 50 से ज़्यादा अफराद ज़ख्मी हैं और 50,000 लोगों के घरों में लाइट नहीं है, पावर फेलियर है। 7 अजला इससे मुतासर हुए हैं और जापान जैसे मुल्कों में जो कि डेवलप्ड कंट्री है, वहाँ पर बिजली का गायब हो जाना बड़ी अनयूजुअल सूरत हाल है। और ये ज़लज़ले आते रहे हैं, ये रीजन बहुत ज़्यादा मुतासर होता रहा है। पाकिस्तान में भी बालाकोट का ज़लज़ला आपको याद होगा। तो ये फॉल्ट रेंज में जो इलाके होते हैं, जो ममालिक होते हैं, तो वहाँ ये ज़लज़ले की कैफियत होती है। 7.1 शिद्दत का ज़लज़ला है, तो अल्लाह खैर बेहतर करे। काफ़ी बुरी सूरत हाल है, बहुत मैसिव इसको कहा जाता है इंटेंसिटी का ज़लज़ले को।